الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فيه آيات بينات مقام إبراهيم صدق الله العظيم معزز سامعین کرام گزشتہ جمعہ کو حضرت اسود کے متعلق کچھ بات عرض کی گئی تھی پہلے آپ حضرات کے سامنے فضیلت حضرت اسود اور اس کے بعد اصطلاح میں حضرت اسود کے متعلق بات ہو چکی ہے انشاءاللہ العزیز آج کی اس مجلس میں حضرت اسود پر جو حوادثات گزرے ہیں حادثات اور حضرت اسود کو جو نقصان پہنچا ہے اس کے متعلق کچھ بات عرض کرنی ہے تاریخ کی کتابوں میں ایسے واقعات ملتے ہیں کہ جس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ حاسدین نے حسد کرنے والوں نے حضرت اسود کو کافی حد تک نقصان پہنچایا ہے اور یہ بات تو میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ جب یہ پتھر عہد ابراہیم کے زمانے میں آیا تھا اس وقت ایک گز لمبائی رکھ رہا تھا لیکن آج کے اس دور میں ہمارے زمانے میں اب صرف چھوٹے چھوٹے 7-8 ٹکڑے پر یہ باقی رہا ہے اس سے اندازہ لگ سکتا ہے کہ حضرت اسود پر کافی حوادثات گزرے ہیں سب سے پہلا واقعہ امام سہیلی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں نقل کیا ہے کہ قبیلہ بنو نظار پر جب مکہ کی زمین تنگ آ گئی اور انہوں نے بغاوت شروع کر دی اس وقت قبیلہ بنو مضر نے انہیں مکہ المکرمہ سے نکالا یہ جب نکلے ہیں تو رات کے اندھیرے کے اندر حضرت اسود کو اپنے ساتھ لے گئے انہوں نے حضرت اسود کو نکالا اور نکال کر ایک اونٹ پر رکھا یہ اونٹ کچھ چلا حضرت اسود کے بوجھ کو برداشت نہ کر سکا اور نڈھال ہو کر گر گیا صرف ایک ہاتھ کا پتھر اور اونٹ اس کو برداشت نہیں کر رہا اس اونٹ سے نکال کر اس قبیلے نے حضرت اسود کو دوسرے اونٹ پر رکھا یہ دوسرا اونٹ بھی حضرت اسود کے بوجھ کو برداشت نہ کر سکا وزن کو اور وہ بھی نڈھال ہو کر گر گیا انہوں نے اس سے نکال کر ایک تیسرے اونٹ پر رکھا یہ اونٹ بھی حضرت اسود کے بوجھ کو وزن کو برداشت نہ کر سکا اور وہ بھی نڈھال ہو کر گر گیا یہاں تک کہ یہ لوگ تنگ آ کر حضرت اسود کو زمین کے اندر دفن کر کے چلے گئے یہ واقعہ سارا کے سارا رات کا تھا بنو خزاں کی ایک عورت یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی صبح ہوئی اور لوگوں نے دیکھا کہ حضرت اسود تو موجود نہیں ہے بات پھیلی تو اس عورت نے کہا کہ آج رات کو جو کچھ بھی گزرا تھا وہ عورت نے سارا کے سارا واقعہ ان لوگوں کے سامنے پیش کر دیا اور بتایا کہ آپ میرے ساتھ چلے میں اس جگہ کو بتاتی ہوں جہاں حضرت اسود کو دفن کیا گیا وہاں پر جایا گیا اور حضرت اسود کو وہاں سے نکالا گیا اس زمین سے اور نکال کر پھر حضرت اسود کو اس کی جگہ پر
جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے لگا ہوا تھا وہیں پر لگا دیا گیا۔ تو امام سہیلی رحمت اللہ علیہ نے یہ ایک واقعہ حضرت اسود کا یہ نقل کیا گیا۔ اس کے بعد آپ ذرا دیکھیں تو اس سے اندازہ لگ سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر حضرت اسود اپنی اصلی حالت پر باقی رہا، لیکن سن ہجری 64 کے اندر یزید کے حکم سے حسین بن نمیر نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جنگ چھیڑی اور مکہ المکرمہ کے اندر لشکر کشی کی۔ یہ حسین ابن نمیر یزید کے حکم سے آیا تھا۔ اس وقت حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کچھ ساتھیوں کو لے کر حرم محترم کے اندر پناہ لی تھی اور دھوپ سخت تھی، عرب کی دھوپ تو ایسے بھی مشہور ہے۔ اس بنا پر حضرت عبداللہ ابن زبیر کے ساتھیوں نے کچھ خیمے بنائے۔ یہ حسین ابن نمیر جب مکہ المکرمہ میں پہنچا تو وہ جبل ابی قبیس پر سوار ہو گیا، یعنی جبل ابی قبیس پر پہنچ گیا، اور وہاں پر اس نے منجنیک، یعنی ایک چیز ہوتی ہے کہ جس کے ذریعے سے پتھروں کو پھینکا جاتا ہے، جس کو ہم گوفر کہتے ہیں، گوفر کے ذریعے سے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں پر پتھر برسانے شروع کیے۔ یہ جو لوگ ہو کر آئے ہیں انہیں پتا ہے کہ جبل ابی قبیس کتنے فاصلے پر ہے، اور قریب کی پہاڑیوں پر یہ لوگ چڑھ گئے اور وہاں سے پتھروں کی بارش شروع کر دی۔ یہ پتھروں کی بارش کے بنا پر بیت اللہ کو کافی نقصان پہنچا، یہاں تک کہ بیت اللہ کی دیواروں میں شگاف پڑ گئے اور پردہ مبارک پارا پارا ہو گیا۔ اور اتفاقاً ہوا بھی ایسا کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھیوں کے خیمے کے اندر آگ لگ گئی۔ اس آگ کے شعلوں نے بیت اللہ کے پردے کو بھی نہ چھوڑا، اور بیت اللہ کا پردہ اور یہاں تک کہ بیت اللہ کے اندر جتنی بھی لکڑی کی چیزیں تھیں یہ ساری کے ساری جل کر خاک ہو گئی۔ اس وقت حضرت اسود بھی باقی نہ رہا اور حضرت اسود بھی 3 ٹکڑے اس کے ہو گئے۔ اب یہ سارا واقعہ جو پیش آیا اس سے حسین ابن نمیر گھبرا گیا، حضرت اسود بھی ٹوٹ گیا، بیت اللہ کا پردہ جل گیا، بیت اللہ کی دیواریں درہم برہم ہو گئی، کافی نقصان پہنچا۔ لیکن اسی اثناء کے اندر اور اسی وقت کے اندر یزید کے انتقال کی خبر پہنچی، اس لیے حسین ابن نمیر کو ایک بھاگنے کا موقع مل گیا۔ تقریباً 29 دن تک یہ محاصرہ رہا حسین ابن نمیر کا، اور اس کے اندر حضرت اسود کے 3 ٹکڑے ہوئے، اور اس کے محاصرے کے ختم ہو جانے کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پتھر کے اندر سوراخ کروائے، اور سوراخ کروا کر چاندی کے تاروں سے اس کو جوئنٹ کیا اور مضبوط کر کے اس کے بعد حضرت اسود کو اس کی جگہ پر رکھ دیا گیا۔ تو ایک دوسرا حادثہ تھا یہ سن ہجری 189 کے اندر ہارون رشید کی خلافت آئی، اور ہارون رشید جب مکہ المکرمہ عمرہ کے لیے تشریف لائے تو انہوں نے دیکھا کہ وہ بندشیں جو تار کی حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لگائی تھی وہ ڈھیلی ہو چکی ہے۔ تو حضرت ہارون رشید نے اور سوراخ کر کر اور چاندی بھرا کر یہ حضرت اسود کو اور مضبوط کر کر اپنی جگہ پر رکھ دیا۔ تو یہ واقعہ بھی درمیان کے اندر پیش آیا۔ یہ دو حادثے تھے جو حضرت اسود پر گزرے ہیں، لیکن سب سے خطرناک جو حادثہ پیش آیا حضرت اسود پر وہ سن ہجری 317 کے اندر آیا۔ سن ہجری 317 کے اندر 8 ذی الحجہ کو جب حجاج کرام مکہ المکرمہ سے مینا کی طرف روانہ ہو رہے تھے، اس وقت ابو طاہر سلیمان بن حسن جو کرانتا کا سردار تھا اس نے مکہ المکرمہ پر حملہ کر دیا۔ یہ جو حملہ ہوا ہے تاریخ کے اندر ایک زبردست حملہ ہے، اور اس نے پہلے تو حاجیوں کو لوٹنا شروع کر دیا اور لوٹ پاٹ کر کر ایک خطرناک خونریزی شروع کی،
उलमा ने लिखा है कि ऐसी जबरदस्त खून रेजी सन हिजरी 317 के अंदर मक्कतुल मुकर्रमा में हुई है कि बैतुल्ला के दीवारों से जिस तरीके से पानी की नहरें जारी होती थी, इस तरीके से खून की नहरें जारी हो गई। और उसकी ये जबरदस्ती का यह आलम था कि जमजम का कुआं पूरा के पूरा लाशों से भर गया था। यह जबरदस्त हादसा पेश आया। और उससे आगे की ये बात सुनाऊं कि सन हिजरी 317 एक ऐसा साल है कि उस साल के अंदर हज नहीं हुआ, क्योंकि हज ही के दिनों के अंदर ये अबू ताहिर ने हमला किया था, जो करामिता का सरदार था सुलेमान बिन हसन ने, इस बिना पर वो साल हज भी नहीं हो सका 317 के अंदर। उलेमा ने लिखा है कि तकरीबन 30,000 आदमी मारे गए, जो मक्कतुल मुकर्रमा और उसके करीब के बाशिंदे थे। उसके अलावा 1700 हुज्जाज को शहीद कर दिया गया और उसके अलावा 700 तवाफ करने वालों को शहीद कर दिया गया। तो यह जबरदस्त हादसा तारीख की किताबों के अंदर पेश आया। अब इसको ऐसा हादसा करने की क्या जरूरत थी? तो जिस तरीके से एक अबरा को भूत सवार हो गया था और दिमाग के अंदर भूसा फंस गया था कि जिस तरीके से मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर बैतुल्ला का तवाफ हो रहा है, इस तरीके से मैं भी अपने शहर के अंदर एक ऐसा घर तामीर करूं कि जिसका तवाफ हो, बस इसी तरीके से अबू ताहिर को भी एक भूत सवार हुआ कि हजर के अंदर उसने एक महल तामीर किया था कि जो मकबूलियत मक्कतुल मुकर्रमा में है, मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर बैतुल्ला की वजह से है, तो इस बैतुल्ला को खत्म कर दिया जाए और ये मकबूलियत मेरे शहर हजर की कायम और बाकी रहे, इस बिना पर उसने गंदा खेल खेला था। और इस गंदे खेल को खेलने के लिए उसके सामने तीन चीजें टारगेट में थी। एक चीज मिजाब रहमत की थी, वो ये चाहता था कि मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर बैतुल्ला की तामीर के छत पर जो मिजाब है, जिसको परनाला कहा जाता है, वो सोने का था। वो ये चाहता था कि इस परनाले को लिया जाए। दूसरा काम उसको ये करना था कि मकाम इब्राहिम को ले जाना था। और तीसरा काम उसको ये करना था कि हजरत अस्वद को ले जाना था। ये तीन मकबूल चीजें और मुतबर्रक चीजें उनको ले जाना चाहता था। खैर, अब इस हमले के बाद पहला काम मिजाब रहमत का उसने किया। तो मिजाब रहमत के लिए एक आदमी को उसने बैतुल्ला की छत पर चढ़ाया, ये बैतुल्ला की छत पर चढ़ाए और मिजाब रहमत को निकालने की कोशिश की। जबल अबी कुबैस से किसी ने एक तीर का घा मारा, जिसके बिना पर वो आदमी मरकर जहन्नम रशीद हो गया। फिर उसने दूसरे आदमी को चढ़ाया मिजाब रहमत को निकालने के लिए। वो जब बैतुल्ला की छत पर पहुंचा है और मिजाब रहमत को निकालने की कोशिश की, अल्लाह ने अपनी कुदरत कामिला से उसको सर के बल नीचे पटका और वो भी जहन्नम रशीद हो गया। खैर, मिजाब रहमत को निकालने के अंदर वो कामयाब हुआ नहीं। अब रहा मसला मकाम इब्राहिम का, तो उस वक्त खुद्दाम हरम ने मकाम इब्राहिम को निकाल कर पहाड़ी के अंदर छुपा दिया था, इसलिए मकाम इब्राहिम भी उसके हाथ के अंदर आया नहीं। लेकिन 14 दिन हिज्जा को बरोज इतवार, 14 दिन हिज्जा सन हिजरी 317 बरोज इतवार असर के वक्त उसने अपने एक आदमी जाफर को हुक्म दिया कि भाई हजरत अस्वद को निकाल लिया जाए। खैर, उस वक्त हजरत अस्वद को निकालने के अंदर वो लोग कामयाब हो गए। उलमा ने लिखा है कि बैतुल्ला से लेकर मक्कतुल मुकर्रमा से लेकर अपने शहर बहरीन तक पहुंचाने के दरमियान के अंदर हाफिज नजमुद्दीन फरमाते हैं कि तकरीबन 40 ऊंट रास्ते के अंदर हलाक हो गए सिर्फ हजरत अस्वद को ले जाने के लिए। और इमाम अली इब्न सुल्तान फरमाते हैं कि तकरीबन 100 ऊंट हलाक हुए। कितने ऊंट? 100 ऊंट रास्ते के अंदर हलाक हुए। हालांकि जब हजरत अस्वद को बहरीन से फिर मक्कतुल मुकर्रमा लाया गया तो एक ही ऊंट पर आ गया, लेकिन जाने के अंदर 100 ऊंट उस हलाक हुए थे। खैर, ये वाकिया पूरा लिखा है उलमा ने। ये जब हजरत अस्वद को ले जाने के अंदर कामयाब हो गए और हजरत अस्वद बहरीन पहुंच भी गया, उनके मकाम पर उनके शहर में पहुंच भी गया, उसके दरमियान के अंदर बहुत सारे खलीफा ने कोशिश की कि हजरत अस्वद को वापस दे दिया जाए। यहाँ तक के रुपयों की भी फरमाइश की गई
कि आप चाहे तो इतने रुपया हम आपको देने के लिए तैयार है, आप हजरत अस्वद को वापस लौटा दो। लेकिन ये अबू ताहिर ने जो ये काम किया था सिर्फ इसी बिना पर किया था कि मेरा इमाम उबैदुल्लाह अल महदी जो अफ्रीका का वाली था वो खुश हो जाएगा, इस बिना पर उसने ये काम किया था। खैर, लेकिन मंसूर इस्माइल ने उस पर जबरदस्त मुतालबा किया कि हजरत अस्वद को वापस लौटा दिया जाए, और एक तरफ से उसके इमाम उबैदुल्लाह अल महदी ने भी बहुत जबरदस्त अंदाज में उसको डांटा। उस वक्त उबैदुल्लाह ने जो जिसको वो इमाम मान रहा था अबू ताहिर, उसने एक खत लिखा। उस खत के जवाब के अंदर इमाम उबैदुल्लाह ने जवाब दिया है कि क्या तू ये समझ रहा है कि तेरे इस काम से मैं खुश हो जाऊंगा? तूने उस घर की इज्जत को पामाल कर दिया जिसकी इज्जत जमाना जाहिलियत में भी बाकी रही थी, जिसकी इज्जत जमाना जाहिलियत में भी वहां पर खून रेजी नहीं हुई। तूने जो ये काम किया है बहुत ही बुरा काम किया है। यह जमीन के अंदर यमीनुल्लाह फिल अर्ज है, अल्लाह का दाना हाथ है, लोग उससे मुसाफा करते हैं। तो यह समझता है कि इस काम की वजह से तेरी मेरे नजदीक मकबूलियत हो जाएगी, तुझ पर अल्लाह की लानत हो, तुझ पर फिर अल्लाह की लानत हो, और सलाम हो उस आदमी पर कि जिसके हाथ और जिसकी जुबान से मुसलमान महफूज रहे। ये खत का जवाब दिया। तो एक तरफ से उसके इमाम उबैदुल्लाह अल महदी का प्रेशर आया, एक तरफ से मंसूर इस्माइल का जबरदस्त मुतालबा आया, लेकिन उस वक्त भी वो गलियों की तलाश के अंदर रहे। उन्होंने ये उज्र पेश किया करामिता के लोगों ने कि भाई वो जो पत्थर था हजरे अस्वद वो तो अब मील झुल चुका है दूसरे पत्थरों के अंदर, हमें पता नहीं कि इसके अंदर हजरे अस्वद कौन सा है। खैर, अगर आपके पास सही अलामत मौजूद हो तो आपके लोगों को भेजो, हजरत अस्वद को पहचान कर ले जाए, हमारे पास बहुत सारे पत्थरों के अंदर खलत और मलत हो चुका है। उस वक्त लोगों ने उलमा से पूछा कि भाई इसमें क्या किया जाए। उस वक्त उलमा ने यह जवाब दिया जाए कि जिन पत्थरों को बता रहा है इन सारे पत्थरों को आग में डाल दो, सारे पत्थरों को आग के अंदर डाल दो, अगर जो पत्थर हजरे अस्वद नहीं होगा, हजरे अस्वद नहीं है, तो समझ लो कि वो पत्थर फट जाएगा या पिघल जाएगा। हजरे अस्वद आग के अंदर पिघलने और फटने वाला पत्थर नहीं है, क्योंकि वो जन्नत की एक चीज है। लिहाजा इसी तरीके से किया गया जिससे हजरे अस्वद की पहचान हो गई। ये हजरे अस्वद बहरीन से फिर मक्कतुल मुकर्रमा में लाया गया। क्या तारीख थी? इमाम तकीयुद्दीन फरमाते हैं कि तकरीबन 22 साल में 4 दिन कम थे। कितने साल? 22 साल के अंदर 4 दिन कम थे। सन हिजरी 339 के अंदर बरोज बुध 10 ज़िलहिज्जा को हजरत अस्वद को बहरीन से लाकर फिर बैतुल्लाह के अंदर चिपकाया गया। तो ये जबरदस्त तारीख का वाकया था। अल्लामा जलालुद्दीन सुयुती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ये अबू ताहिर चेचक की बीमारी के अंदर मुब्तला हुआ, यहाँ तक कि उसका पूरा बदन फट गया और जिल्लती के साथ उसकी मौत हुई। वो ये चाहता था कि बैतुल्लाह की मकबूलियत अब खत्म हो जाए और कूफा की मकबूलियत हो जाए, और लोग बैतुल्लाह के तवाफ के बदले कूफा की जामे मस्जिद का तवाफ को शुरू कर दे। लेकिन अल्लाह चाहता है वही होता है, उसके अलावा कुछ नहीं होता। तो याद रखिए, तारीख का एक ऐसा सियाबाब है कि 22 साल तक हजरे अस्वद बैतुल्लाह से दूर रहा। इस जमाने के अंदर तवाफ करने वालों ने जो तवाफ किया, हज करने वालों ने जो हज किया, उनके नज़दीक हजरत अस्वद की वही मकबूलियत और वही इज्जत रही जो खाली जगह हजरत अस्वद की पड़ी हुई थी, उन पर अपना हाथ फेर कर और अपने इश्क की आतिश को बुझाया करते थे। तो ये तीसरा हादसा है। उसके अलावा तारीख के अवराक के अंदर छोटे छोटे वाकियात और भी है। इसी तरीके से आप ज़रा आगे बढ़ेंगे तो सन हिजरी 363 के अंदर एक रूमी ने हजरत अस्वद को नुकसान पहुंचाया था। फिर इसी तरीके से सन हिजरी 413 के अंदर एक मिस्री ने हजरत अस्वद को नुकसान पहुंचाया। फिर सन हिजरी 990 के अंदर एक इराकी ने हजरत अस्वद को नुकसान पहुंचाया। फिर सन हिजरी 1351 अभी करीबी बात, सन हिजरी 351 के अंदर एक अफगानी पारसी ने हजरत अस्वद को नुकसान पहुंचाया। उनका नतीजा क्या आया और तारीख की किताबों में लिखा है, वक्त नहीं है कि उसके बारे में तफसील से बयान करूं। तो ये कुछ हवादिसात थे जो हजरत अस्वद के ऊपर से गुजरे हैं। ये हजरत अस्वद का उनवान जो हमारा आया था
तामीर इब्राहिमी के ज़िम्न के अंदर आया था कि तामीर इब्राहिम किस तरीके से हुई, उसी के ज़िम्न के अंदर मैंने मकाम इब्राहिम का और हज़रत अस्वद का तस्किरा आप हजरात के सामने पेश किया। तो ये पत्थर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस जगह पर लगाया जहाँ से तवाफ़ की इब्तिदा होती है। तो तामीर इब्राहिम के अंदर कुछ बातें ऐसी थी जो ख़ास थी, वो सरसरी तौर पर आपको बता देता हूँ, फिर इस उनवान को अपना ख़त्म कर देता हूँ। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो तामीर बैतुल्ला की थी और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तामीर की जो बुनियादें थी उसी बुनियाद पर की थी, और तूफ़ान नूह के अंदर ये बुनियादें ख़त्म हो गई थी। तो तूफ़ान नूह के 400 साल बाद हज़रत आदम की बनाई हुई तामीर की बुनियादों पर हज़रत इब्राहिम ने ये तामीर की थी। एक बात तो ये है, दूसरी बात ख़ास ये है कि हज़रत इब्राहिम ने जो तामीर की वो एक पत्थर पर पत्थर लगाए गए थे, न दरमियान के अंदर कोई चूना इस्तेमाल किया न कोई चीज़। एक पत्थर से दूसरे पत्थर को मिलाने के लिए जो चीज़ें इस्तेमाल की जाती है वो चीज़ें हज़रत इब्राहिम ने नहीं की थी, बल्कि एक पत्थर को दूसरे पत्थर पर रखते थे खुद ब खुद चोट जाता था। तो हज़रत इब्राहिम की तामीर की ये खसूसियत थी। तीसरी खसूसियत ये थी कि हज़रत इब्राहिम की तामीर में 4 रुकन थे, यानी कि रुकन हज़रत अस्वद, रुकन इराकी, रुकन शामी और रुकन यमानी। ये 4 कोने थे और उस वक्त 4 कोनों का इस्तेमाल किया जाता था, उस वक्त 4 कोनों का इस्तेमाल किया जाता था, अभी सिर्फ 2 कोनों का इस्तेमाल किया जाता है। खैर, ये तीसरी खसूसियत थी। चौथी खसूसियत ये थी कि जिस जगह पर आज दरवाज़ा बैतुल्ला का मौजूद है, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तामीर में भी उसी जगह बैतुल्ला का दरवाज़ा मौजूद था, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना था कि उस वक्त दरवाज़ा ज़मीन से लगा हुआ था, आज ज़मीन से ऊंचा दरवाज़ा है। हज़रत इब्राहिम की तामीर के अंदर दरवाज़ा ज़मीन से लगा हुआ था और दरवाजे के अंदर न कोई किवाड़ थी न कोई चौखट थी, बल्कि खुला, बस इसी तरीके से खुली चीज़ पड़ी रहती थी, लोग उसके अंदर दाखिल होते थे वो निकल जाते थे। और एक खसूसियत हज़रत इब्राहिम की तामीर में ये थी कि बैतुल्ला की छत नहीं थी। आज बैतुल्ला की छत मौजूद है, तामीर इब्राहिम में बैतुल्ला की छत नहीं थी, और दीवार की ऊंचाई जो थी वो 9 गज़ की थी और लंबाई और चौड़ाई जो थी वो 30 गज़ की थी। ये भी हज़रत इब्राहिम की तामीर की खसूसियत थी। एक खसूसियत ये थी कि हज़रत इब्राहिम की तामीर मुरब्बा नहीं थी, बल्कि मुसत्ता फैली हुई तामीर थी। और एक खसूसियत ये थी कि हज़रत इब्राहिम की तामीर के अंदर हतीम का जो हिस्सा आज बाहर नज़र आ रहा है और तामीर इब्राहिम के अंदर साथ में था, इसीलिए हज़रत इब्राहिम के ज़माने के अंदर 4 कोने का इस्तेमाल किया जाता था। अब वो 2 कोने बाकी रहे नहीं, 2 कोने बाकी रह गए, क्योंकि 2 कोने तो हतीम के अंदर आ गए और एक खुला सा हिस्सा इस तरीके से आपको नज़र आएगा उनकी बैतुल्ला की तस्वीर के अंदर। तो हतीम वाला हिस्सा तामीर इब्राहिम के अंदर बैतुल्ला से मिला हुआ था। और एक खसूसियत ये थी कि तामीर इब्राहिम में बैतुल्ला पर कोई पर्दा नहीं रहता था, कोई गिलाफ उस वक्त नहीं था, सिर्फ ऐसी एक खुली इमारत पड़ी रहती थी। खिलाफ का ये गिलाफ का सिलसिला बाद में शुरू हुआ। तो ये हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तामीर की कुछ खसूसियात थी जो आप हजरात के सामने मैंने पेश की। यह तामीर इब्राहिम का सिलसिला ख़त्म हुआ, अब उसके बाद किसने तामीर की वो इंशाअल्लाह आइंदा जुमा को आप हज़रात के सामने पेश करूँगा। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।